तो दोस्तों किस्सा कुछ ऐसा होता है कि मैं उतरता हूँ यहाँ पे अपार्टमेंट के मेन बिल्डिंग में, हाथ में आती है शॉटगन। इतने में एक पूरी की पूरी स्क्वाड कूद जाती है मेरी बिल्डिंग के ऊपर में पैराशूट से। पूरी की पूरी स्क्वाड खत्म होने वाली है इसी शॉटगन से, क्योंकि क्या होता है खुद ही देख लो। पहला नॉक, दूसरा नॉक और साथ ही साथ तीसरा नॉक, तीनों की डालता हूँ पेटी। इनका बंदा भाग जाता है तो इनके एक पेटी से एक उजी उठाता हूँ और इनका बचा हुआ आखिरी बंदा भैया पहुंचा देते हैं लोग। अगर ये फाइट तुमको इतनी भी पसंद आई हो तो चैनल को सपोर्ट दिखाओ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।